क्या आप जानते हैं लालच इंसान को क्या नुकसान देता है? आज सुने एक लालची कुत्ते की कहानी। एक कुत्ता मुंह में हड्डी लेकर दरिया के किनारे जा रहा था। पानी में इसे अपनी ही परछाई नजर आई। इसे लगा किसी और कुत्ते के पास बड़ी हड्डी है। लालच में आकर इसे भौंकने के लिए मुंह खोला और इसकी अपनी हड्डी भी Welcome, पानी में गिर everyone. गई। If you enjoy listening to great stories, make sure to subscribe to the channel right down